वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण पहले ही साफ कर चुकी हैं कि सरकार निजीकरण की ओर तेजी से बढ़ रही है, क्योंकि देश में तेज विकास दर के लिए निजी निवेश की जरूरत है और इस निवेश के लिए सार्वजनिक क्षेत्र की कई कंपनियों को बेचने की तैयारी कर ली गई है। रेलवे के भी निजीकरण की ओर सरकार ने कदम बढ़ा दिए हैं। वैसे सरकार की ओर से दावा यही किया जा रहा है कि रेलवे का निजीकरण नहीं होगा, तो वो कौन सा फैसला लिया है सरकार ने जिससे रेलवे के निजीकरण को मिलता दिख रहा है बढ़ावा? देखिए ये रिपोर्ट। देश में सभी सेक्टर्स धीरे धीरे प्राइवेट होते जा रही हैं। सरकार सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों की संख्या घटाकर सिर्फ 2 दर्जन तक सीमित कर सकती है, जो अभी 300 से भी ज्यादा है। लेकिन क्या इसमें रेलवे को भी शामिल कर लिया गया है? वैसे सरकार अब तक रेलवे के निजीकरण से इनकार करती रही है, लेकिन रेलवे के विकास के लिए 5 लाख करोड़ की निजी निवेश की बात भी करती रही है। जाहिर सी बात है, इतना बड़ा निवेश रेलवे के बिना निजीकरण के आना मुश्किल है। रेलवे के निजीकरण की शुरुआत भी हो चुकी है। शुरुआत ट्रेनों के रखरखाव से हुई, फिर कई लग्जरी ट्रेनों को चलाने का जिम्मेदार निजी कंपनियों को दे दिया गया। इसे बढ़ाते हुए बाद में कुछ स्टेशन भी प्राइवेट कंपनियों के हवाले करने की तैयारी शुरू हुई। अब यूपी के गाजीपुर सिटी स्टेशन के साथ ही पूर्वोत्तर रेलवे के 14 स्टेशनों पर पूछताछ काउंटर आउटसोर्सिंग एजेंसी के जरिए संचालित करने की तैयारी हो गई। अब इन काउंटर पर निजी एजेंसी के लोगों को ट्रेनों के आवागमन से जुड़ी जानकारी देंगे। बता दें कि गाजीपुर सिटी रेलवे स्टेशन पर ट्रेनों के आने जाने की जानकारी के साथ ही ट्रेनों का आगमन और प्रस्थान किस प्लेटफॉर्म पर होगा, ऐसी जानकारी अब आपको भारतीय रेल के कर्मचारियों से नहीं मिलेगी। अब इस तरह की जानकारी यात्रियों को निजी वेंडर के कर्मचारियों से हासिल होगी। इन कर्मचारियों का ड्रेस कोड रेल कर्मचारियों से अलग है। पूर्वोत्तर रेलवे के वाराणसी, छपरा, बलिया, मऊ, सीवान, वाराणसी सिटी, गाजीपुर, बेलथरा रोड, देवरिया सदर, आजमगढ़, भटनी, प्रयागराज, सलेमपुर और ओडिहार जंक्शन पर 8-8 घंटे की शिफ्ट में 24 घंटे पूछताछ की सेवा उपलब्ध रहेगी। DBLIVE की रिपोर्ट।